morning students. Today I am going to teach you sound of A. In the previous assignment I taught you about vowels. Which are the vowels? A, E, I, O, U. Today I will teach you sound of A. जैसा कि आपने नर्सरी क्लास में सीखा था 2 letter words A, at, an, am, to, ऐसे ही आपने और भी 2 letter words सीखे थे. आज हम उन्हीं 2 letter words से ही 3 letter words कैसे बनते हैं वो सीखेंगे और उन 3 letter words में sound of A का यूज कैसे होता है. फर्स्ट A, T, at. A, T, at. अब ये at से हमारा 3 letter word कैसे बना? B, A, T. Bat. B, A, T. Bat. अब bat माने कौन सा बच्चा बताएगा कि बैट कैसे है जिससे हम क्रिकेट खेलते हैं? बैट बॉल, ये वो वाला है. तो और वो दिखने में कैसे होता है? बैट की पिक्चर देखो और आपको पता चल रहा है कि कैसे जिससे हम क्रिकेट खेलते हैं ये वो वाला बैट. C, A, T. Cat. Cat मने बिल्ली. C, A, T. Cat. M, A, T. Mat. M, A, T. Mat. जैसे साउंड ऑफ ए था उसमें हमने एट के यूज से बैट, कैट, मैट, ऐसे ही और है रैट. आपको मैंने ये चीज असाइनमेंट शीट में दी है, आप उसे देख के कर सकते हैं. अब वैसे ही साउंड ये एन से ही हमने साउंड ऑफ ए का यूज किया है. B, A, N. बैन. C, A, N. कैन. M, A, N. मैन. सेम इसी की तरह ही am यूज ऑफ ए का हमने इसमें भी यूज किया है. DAM डैम. JAM जैम. MAM मैम. आपने इन सब को नोट किया कि इन सब को जब हम बोलते हैं, प्रोनाउंसिएशन करते हैं, तो इसमें क्या साउंड आता है? ए का. क्या साउंड आता है? ए. जैसे BAT बैट. बी मिडिल में क्या? ए का साउंड आ रहा है. वैसे कैन. CAN कैन. JAM जैम. हम इन सब को देखेंगे तो इन सब में साउंड ऑफ ए का यूज हो रहा है.